फ्रेंड्स, आपका भी मल्टीमीटर अगर कुछ गड़बड़ उल्टा पुल्टा दिखाने लगता है, देख सकते हैं इसमें हमने न्यू बैटरी डाला है, अच्छा प्रकार से वर्क कर रहा है। देख सकते हैं ये बैटरी मैंने निकाला है। तो सबसे पहले आप बैटरी को चेक कीजिए। अगर बैटरी आपका डाउन रहेगा तो आपका मल्टीमीटर उल्टा पुल्टा काम करेगा, सही से काम नहीं कर पाएगा, ना बजर उतना अच्छा बजेगा। देख सकते हैं इस बैटरी को मैं चेक कर रहा हूँ कितना है, 5.6 दिखा रहा है दोस्तों। 9 वोल्ट का ये बैटरी है और बहुत कम दिखा रहा है। तो आप जैसे ही 7 वोल्ट से कम होता है 7 वोल्ट, तो आप बैटरी अपना चेंज कर दीजिए, क्योंकि बैटरी ख़राब होने से, बैटरी का चार्जिंग जाने से आपका मीटर इधर उधर दिखाने लगता है। थैंक यू दोस्तों।